हाँ, तो ईयरफोन के माइक को कैसे रिपेयर करना होता है वो हम सिखाएंगे। पहले इसको रिपेयर करना, इसको ओपन करना पड़ेगा। यहाँ से ओपन हो जाएगा आसानी से। थोड़ा सा टाइम लगता है ओपन करने में, धीरे से ओपन करना, नहीं तो अंदर पॉइंट हो जाता है, ओपन हो जाता है तो नहीं चिपकता है। यहाँ पर एक स्विच है जो कॉल रिसीव करने के लिए होता है, और यहाँ पर एक माइक है। ये माइक अगर ख़राब हो तो मल्टीमीटर में कैसा रीडिंग शो होता है, कैसा सब कुछ आता है आपको दिखाता है। पहले मल्टीमीटर को रेजिस्टेंस मोड में सेट करना पड़ेगा। यहाँ पर 2000 रीडिंग में सेट करते हैं, 2000 रेजिस्टेंस में। फिर यहाँ पर ऑपोजिट में चेक करना पड़ेगा, मतलब प्लस को माइनस पे, माइनस को प्लस में, माइनस को प्लस में, प्लस को माइनस में। ठीक है, चेक कर लेते हैं। हाँ, माइनस को प्लस में, प्लस को माइनस में चेक करने से 700 से ऊपर रीडिंग आता है। 700 से ऊपर कुछ भी आ सकता है। 700 से 500 से 700 से ज़्यादा रीडिंग आ सकता है, 700 से कम नहीं। अगर 700 से कम है मतलब माइक वीक है थोड़ा, मतलब काम करने का लायक है सिर्फ। अगर प्लस में प्लस, माइनस में रखेंगे तो कुछ भी रीडिंग शो नहीं होगा, कुछ भी नहीं। अगर शो होता है तो माइक ख़राब है। अगर दोनों तरफ से ही शो होता है कुछ भी रीडिंग, मतलब माइक ख़राब है। अगर सिर्फ ऑपोजिट में ही कुछ रीडिंग शो हो रहा है 700 से ऊपर या 700, मतलब माइक ओके है, ठीक है। अगर मल्टीमीटर आपके पास नहीं है तो, और माइक भी आपका वर्क नहीं कर रहा है, तो यहाँ से माइक को थोड़ा कटर के सहायता से काट के निकाल सकते हैं आप। इसको निकाल देने से मोबाइल का जो माइक है वो वर्किंग कंडीशन में आ जाएगा। अगर ये माइक लगा रहेगा तो मोबाइल का माइक वर्क नहीं करेगा, ये निकालेगा उसके बाद ही मोबाइल का माइक वर्क करेगा। तो हम रुको 1 मिनट, इसको आपको डायग्राम में भी दिखा दूँगा ऐसा क्या क्या कनेक्शन रहता है। आपको एक ओपन माइक दिखाता हूँ, रुको। यहाँ पर माइक है मेरे पास, ये ओपन माइक है। इसको टेस्ट करके दिखाते हैं आपको। यहाँ पर हम बोले थे प्लस पे माइनस, माइनस पे प्लस रखना होगा, तो माइनस पे प्लस, प्लस पे माइनस रखने से यहाँ पर 1100 रीडिंग आ रहा है। तो माइक ओके है, इसका मतलब माइक ठीक है, एकदम पूरा ओके। और उल्टा मतलब प्लस पे प्लस, माइनस पे माइनस, ये अगर रखें तो कुछ भी रीडिंग नहीं आएगा। अगर रीडिंग आए तो माइक टोटली ख़राब है, मतलब ओपन है अंदर से। और अगर ओपन आएगा तो कुछ भी, दोनों तरफ से कुछ भी रीडिंग नहीं आएगा। माइक ओके है। माइक कैसे चेक करता है आपको बता दिया हम। जैसे देखिए सैमसंग का ये है, सैमसंग का माइक टेस्ट करते हैं कैसा रहता है माइक। यहाँ पर जैसे कि लेफ़्ट राइट ग्राउंड माइक, तो ग्राउंड है ये, तो सीधा टेस्ट करेंगे। माइक माइनस पे माइनस, प्लस प्लस लगाएंगे तो 14 से के आसपास रीडिंग आ रहा है, मतलब माइक ओके। अगर उल्टा लगाएंगे तो कुछ भी रीडिंग नहीं आएगा। ग्राउंड पे माइनस और माइक का प्लस में प्लस, कुछ भी रीडिंग नहीं आएगा। एक रेडमी के भी टेस्ट करके दिखाता है। ये रेडमी का ईयरफोन है, ये 800 रुपये का ईयरफोन। ये बहुत अच्छा ईयरफोन होता है, लेकिन सैमसंग बहुत अच्छा होता है। तो लेफ्ट राइट ग्राउंड माइक, यहाँ पर ग्राउंड पे प्लस एंड माइक के प्लस में माइनस अगर रखते हैं 1200 रीडिंग आ रहा है। अगर उल्टा लगाएंगे ग्राउंड पे माइनस और प्लस में प्लस, कुछ भी रीडिंग नहीं है, शो होगा, मतलब ठीक है। डायग्राम में आपको दिखा देता हूँ कैसा होता है सब कुछ।
डायग्राम में दिखा देता हूँ। यहाँ पर जो जैक होता है, ये जैक होता है, यहाँ पर जैक होता है। तो यहाँ पर ये है लेफ्ट, ये है राइट, ये है ग्राउंड, ये है माइक। लेफ्ट राइट ग्राउंड माइक, लेफ्ट राइट ग्राउंड माइक। तो इधर लेफ्ट, ये इधर से भी शुरू होता है, इधर से शुरू होता है, लेफ्ट राइट ग्राउंड माइक, लेफ्ट राइट ग्राउंड माइक। यहाँ पर लेफ्ट राइट ग्राउंड माइक होता है। तो यहाँ पर 2 स्पीकर होता है, आपको पता ही होगा, 2 स्पीकर होता है और एक माइक होता है, एक माइक होता है। तो स्पीकर कभी, इस स्पीकर में प्लस माइनस कुछ भी नहीं होता है, उसमें प्लस में माइनस, माइनस में प्लस, कुछ भी दो वर्क करेगा। तो यहाँ पर लेफ्ट लेफ्ट में चला जाएगा, राइट राइट में चला जाएगा, और ग्राउंड ग्राउंड दोनों में ही लगेगा। तो यहाँ पर ग्राउंड यहाँ से भी चला जाएगा एंड यहाँ से भी ग्राउंड दे दिया जाएगा, ठीक है। और माइक माइक यहाँ पर है, माइक यहाँ पर हम रख लेते हैं। तो माइक का प्लस वाला पॉइंट प्लस में जाएगा और माइनस वाला मतलब ग्राउंड में जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर एक स्विच भी रहता है जो कॉल रिसीव करने के लिए होता है एंड सर्चिंग के लिए भी होता है। ये स्विच दबाने से सर्च वगैरह कुछ भी होता है। और ये माइक का कनेक्शन होता है, ये होता है। अगर आपको ईयरफोन के रिलेटेड और भी कुछ वीडियो चाहिए तो मेरे कमेंट सेक्शन में कमेंट करो।